एवरीवन, आई एम शिवानी सोलंकी एंड आई वेलकम यू ऑल टू द लॉ वाला चैनल, वेयर टुडे वी आर गोइंग टू बिगिन विद अनदर वेरी इंपॉर्टेंट न्यूली एडेड माइनर लॉ इन यूपीपीसीएसजी प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन, दैट इज द प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन फ्रॉम डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005. वी हैव ऑलरेडी डेल्ट मेनी ऑफ द माइनर लॉज. नाउ दिस इज वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट माइनर लॉज एंड अ वेरी स्कोरिंग सब्जेक्ट. Why? क्योंकि इसमें कुछ बहुत ही लॉजिकल चीजें हैं जो कि आपने कहीं ना कहीं आईपीसी में पढ़ रखी है या किसी और स्पेशल एक्ट में पढ़ रखी है जो कि स्पेसिफिकली वुमेन से डील करता है. नाउ बिफोर बिगनिंग विद दिस एक्ट, लेट्स फर्स्ट अंडरस्टैंड दैट व्हाट ऑल थिंग्स वी विल गेट अंडर दिस एक्ट. क्या क्या चीजें हैं जो हमें इस एक्ट में देखने को मिलेगी, या फिर पहले ये समझते हैं कि ये एक्ट बना क्यों. दिस एक्ट वॉज मेड इन 2005. That means state ने constitution में अपना special power को exercise करते हुए women के protection के लिए ये specific act बनाया है. That means this act is gender biased because this act is providing remedy or protecting any offence against women only. Against women only. Now यहाँ पे जब domestic violence की हम बात करेंगे बच्चों, we need to see whether only the victim can be women or even the offender can be a woman, or is it that the offender can be both male or female. We will also understand what is meant by the word domestic violence. So without wasting any time, let's begin with this act and see what all things are there, and this session will be followed with some of the MCQs. So session ko acche se pura dekhiyega. Kuch bahut hi simplified easy charts maine banaye hain jisse ki aapko ye dhyan rahe कि कौन से वो सारे एरियाज हैं जहां पे आपको फोकस करना है ज्यादा प्रिलिमिनरी के पॉइंट से. दिस सेशन इज इक्वली इंपॉर्टेंट फॉर योर मेंस एस्पेक्ट आल्सो. आई हैव ऑलवेज टोल्ड यू दैट बिफोर बिगनिंग विद एनी माइनर लॉ, डू ट्राई टू रिमेंबर द इंपॉर्टेंट डेट्स, द चैप्टर नंबर्स एंड द सेक्शन नंबर्स. सो दिस एक्ट दैट इज 2005 का ये जो एक्ट है, इसको प्रेसिडेंट का असेंट मिला था 13th of September 2005. And it came into force on 26th October 2006. How many chapters are there? We will find 5 chapters and total 37 sections in this act. The very important thing is that what is the objective of this act? Agar main aapko objective nahi bhi batau bachcha log, to bhi aap is act ka naam samajh ke, sorry, naam dekh ke samajh jayenge ki actually is act mein hume kya cheez dekhne ko milegi ya ye act bana kyun hai? Kya uddeshy hai iska? The simple point or the simple objective is that they want to protect the rights of the women. Mahilaon ke adhikar ko protect karenge, aur wo bhi kaun se rights? Which are given under constitution, that is right to life and liberty. It is one of the rights jo ki aapko is pure act mein dekhne ko milne wala hai. Now, first let's understand ki is act mein hamari range kya hai. That is act mein hamari range kya hai. अगर फर्स्ट चैप्टर को हम छोड़ दें जिसमें हमें प्रिलिमिनरी और डेफिनेशंस मिलने वाले हैं, रिमेंबर स्टूडेंट, चैप्टर वन में सेक्शन नंबर टू में हमें डेफिनेशंस मिलेंगे, एंड अगेन चैप्टर नंबर टू में हमें डेफिनेशन मिलेगी, लेकिन यहाँ पे आपको बाकी डेफिनेशंस नहीं, ओनली एंड ओनली डोमेस्टिक वायलेंस की डेफिनेशन मिलने वाली है. बहुत लंबी चौड़ी ये डेफिनेशन है और उसमें बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, एंड टू मेक इट वेरी क्रिस्प एंड टू मेक इट सच कि आपको अच्छे से याद हो, आई हैव मेड अ चार्ट segregating the important and the special elements that are present into your this section. Your chapter 3 deals with the powers and duties of protection officer and service provider. There are some of the authorities or some of the special people about whom we are going to study. Next is the procedure for the relief. This act is also a remedial statute. That means ek mahila ko remedy mil rahi hai in case domestic violence takes place against that woman. And fifth is miscellaneous. Miscellaneous naam de diya, lekin there are many things which we need to cover under this chapter, where we will see what are the powers, what is the penalty, what is the, or who is empowered to take the cognizance, who has the jurisdiction, where will your appeal lie. So all that we will cover. Now let's see that what all definitions are important for us. There are many definitions under DV Act, but only some particular definitions and their elements are to be considered for your UPPCSJ examination, where your first definition is aggrieved person. Who is an aggrieved person? Koi vyathit vyakti kaun hota hai? Jo kisi cheez se aggrieved hai. That means kisi ke rights hampered hai. But iska definition kya kehta hai? Iske definition mein bola
कि एग्रीव्ड वुमेन फॉर द पर्पस ऑफ दिस एक्ट विल ऑलवेज बी अ वुमेन will always be a woman. That's why in the beginning of the session only I told you that this act is gender biased. In domestic relationship, that aggrieved woman was or is in domestic relationship with the respondent. If I say respondent or if I say offender, that means one and the same thing, okay? But in this act, what term has been used? Respondent. यहाँ पे प्रत्यर्थी शब्द को use किया गया है, respondent word को use किया गया है. And this woman was subjected to domestic violence. This woman was subjected to domestic violence by whom? By this respondent with whom she was living in domestic relationship. So, इस act में offence होने के लिए जरूरी है कि एक woman ने एक respondent के साथ, अब ये respondent कौन हो सकता है? क्या हमेशा उसका पति हो सकता है या पिता हो सकता है, भाई हो सकता है, कौन हो सकता है? ये हम आगे discuss करने वाले हैं. So, if one woman is in domestic relationship with the respondent, then she can use the remedy or she can go to the court only in that case where domestic violence has taken place. अब domestic violence को हम इतनी देर से गाए जा रहे हैं, लेकिन इसकी definition के लिए हमें section number 3 का अभी wait करना पड़ेगा. Okay, next is 2F, which defines that what is domestic relationship. हमने बोला इस women ने domestic relationship में होना चाहिए, but what does mean domestic relationship? घरेलू नातेदारी क्या है? It says when two persons are living in a relationship in a shared household. Shared household की definition हम 2S में पढ़ने वाले हैं. जब दो लोग एक shared household में रह रहे हैं and उन दोनों के बीच एक relationship subsist कर रही है, either by consanguinity, either by marriage, either by adoption or by family members of the joint family. कोई joint family के वो लोग members हैं, then in that case हम कहेंगे that they are living in a relationship. Clear? Next comes is 2Q, which says who is a respondent. यहाँ पे प्रत्यर्थी कौन होगा? Respondent is the person जो कि यहाँ पे accused भी हो सकता है. हो सकता क्या है? That person will always be accused. So respondent is the adult male. Now this is the point where you need to focus very nicely. अच्छे से सुनेंगे सारे students. DV Act का section 2 क्यों कहता है कि respondent हमेशा adult male होगा. मतलब एक male जो कि 18 years above है, सिर्फ वही हो सकता है. मतलब ये तो Indian Penal Code में जो rape का definition दे रखा है वैसा कुछ matter हो चुका है यहाँ पर. तो यहाँ पे under DV Act only your male person was convicted or was tried. So here, the domestic relationship is with that aggrieved person. Is male person ka kya hai? Ek domestic relationship hai aggrieved person ke saath, against whom this aggrieved person bolu ya main women bolu. Ek hi baat hai, kyunki 2A mein padh kya hai ki aggrieved women hamesha ek aggrieved person kaun hoga? Hamesha ek women hogi. तो यहाँ पे जो aggrieved person है वो adult male के साथ क्या है? Domestic relationship में रह रहा है and इस adult male के against she has decided to sought a relief under DV Act. DV Act में हम 5 टाइप की relief पढ़ने वाले हैं. आगे पढ़ेंगे protection order, money order, custody order, maintenance order, compensation relief. तो ये सारी पढ़ेंगे. तो उनमें से कोई भी relief उसने DV Act में ले ली है, तो वो person कौन आता है? किसकी category में आता है? Respondent. But don't you think that somewhere if you see the practical scenario of the society, it is not always the male who will do or who will commit any domestic violence with the women. You see, what in case agar koi saas ne bahu ke upar kisi tarah ka gharelu hinsa kiya hai, then in that case what? Then in that case, now here comes your another very landmark judgment by Supreme Court, that is Hira Lal Harsora versus Kusum Narottam Das Harsora, 2016 ka case hai. 2016 के केस में सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कह दिया है कि ये जो सेक्शन है ये बहुत ही ज्यादा जेंडर बायस्ड है. दिस इज वॉयलेशन ऑफ आर्टिकल 14 एंड नाउ दिस वर्ड एडल्ट मेल विल बी सब्स्टिट्यूटेड बाय द वर्ड एनी पर्सन. सो अब डीवी एक्ट में जब भी कंप्लेन होती है तो इस एडल्ट मेल को ही कंसिडर नहीं किया जाता है. अगर उस बेटी को उसकी माँ ने परेशान किया, उसकी बहन ने किया, भाभी ने किया, या एक बहू को उसकी सास ने, ननंद ने परेशान किया, आई मीन टू से घरेलू हिंसा किया है, तो उनके अगेंस्ट भी इस एक्ट में हम कंप्लेन कर सकते हैं. क्लियर? सो डू रिमेंबर द वर्ड एडल्ट मेल
has been substituted by the word any person in the case of Hiralal Harsora versus Kusum Narottam Das Harsora 2016. Very landmark judgment. हालांकि इसमें अमेंडमेंट अभी बाकी है, बट वी नो दैट सुप्रीम कोर्ट्स डिसीजन विल प्रिवेल ओवर एनी लेजिस्लेशन. नेक्स्ट इज 2S विच सेज शेयर्ड हाउसहोल्ड. व्हाट इज शेयर्ड हाउसहोल्ड? एक साझी गृहस्थी क्या होती है, वेयर द एग्रीव्ड पर्सन एंड रिस्पोंडेंट आर लिविंग टुगेदर. एक साथ रह रहे हैं किसी भी स्टेज में, खुद के डोमेस्टिक रिलेशनशिप के किसी भी स्टेज में वो लोग एक साथ रह रहे हैं. किसमें? एक हाउसहोल्ड में. दैट कैन बी अ हाउस either singly owned by respondent or singly owned by your aggrieved person or jointly owned by both aggrieved person and respondent, or it can also be tenanted. Rent pe bhi agar wo pati patni reh rahe hain, maa beti reh rahe hain, baap bete reh rahe hain, not baap bete, baap beti bhi reh rahe hain. So be very careful or be very vigilant and understanding the fact that under DV Act even a daughter can file the case against her father alleging that he is committing domestic violence against her. Okay, yahan pe women does not means always a married women, even unmarried women, even a minor can be included in this act. Barabar ye cheez to household mein you need to keep into mind is jointly, singly, or it can be tenanted or rented. Now we will move on to 2Q ka proviso. I could have written it बिलो दिस पॉइंट ओनली, बट सिंस आई नो यू विल फेस प्रॉब्लम, मेरे पीछे शायद आपका वो कंटेंट छुप जाएगा, सो आई हैव रिटन इट ऑन अनदर स्लाइड, जहां पे 2Q का बच्चों प्रोविजो ये कहता है कि अगर ऐसा डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है तो हु कैन फाइल द केस. लेट्स अंडरस्टैंड हु कैन फाइल द केस और हु कैन फाइल द कंप्लेन. तो कंप्लेन कैन बी फाइल्ड बाय वाइफ, पार्टनर और इवन अ फीमेल. वाइफ के केस में हमें समझ आ गया बच्चों दैट नाउ दिस वुमन इज मैरिड, बट वॉट इन केस ऑफ पार्टनर एंड फीमेल? This partner or female indicates that even a person who is in live-in relationship and her partner, because females ही DV Act का use कर सकती हैं, her partner is doing any type of domestic violence on her, she can use DV Act. So DV Act is not only providing relief to a married woman, it is also providing relief to your unmarried woman or a woman who is in live-in relationship, who is in relationship in nature of marriage. So we have seen that these days live-in relationship is getting very common in India, where people are living in a common shared household just to find whether they are compatible to each other or not. Clear? वो एक दूसरे के लिए compatible हैं या नहीं है, इस चीज को check करने के लिए जब ऐसे relationship में हो and domestic violence cause होता है, then that woman is free और कह सकते हो and even she can claim maintenance from that person, because domestic violence का जब आप ऐसा कोई अपराध कर रहे हैं डीवी एक्ट की सहायता ले रहे हैं तो डीवी एक्ट में मेंटेनेंस भी ले सकते हैं. ओके, अगेंस्ट हुम सच कंप्लेन विल बी फाइल्ड? अगेंस्ट हुम? आइदर अगेंस्ट हस्बैंड और मेल पार्टनर इन केस ऑफ लिव इन रिलेशनशिप. ओके, नेक्स्ट इज द वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन दैट व्हाट इज मेंट बाय डोमेस्टिक वायलेंस. स्टूडेंट्स ध्यान रखेंगे कि अगर आपको कोई भी डाउट है तो यू कैन मेंशन इट इन कमेंट सेक्शन, नॉट द लाइव क्लास, बट आफ्टर योर क्लास गेट्स ओवर यू कैन मेंशन इट इन कमेंट सेक्शन, बिकॉज प्रोबेबली दिस क्लास विल बी सीन बाय यू इन रिकॉर्डेड फॉर्म. ओके, दिस क्लास माइट बी सीन इन रिकॉर्डेड फॉर्म. सो सेक्शन नंबर 3 सेज व्हाट इज डोमेस्टिक वायलेंस. सो इफ इन केस यू गेट अ प्रिलिमिनरी क्वेश्चन वेयर यू आर आस्क्ड कि आप ये बताएं कि डोमेस्टिक वायलेंस कौन से सेक्शन में डिफाइन है, इट इज सेक्शन नंबर 3, डू नॉट ट्राई टू फाइंड इट आउट इन योर सेक्शन नंबर 2. क्लियर? So here you have four types. Explanation में भी आपको four types दे रखा है, लेकिन पहले हम ये समझेंगे कि domestic violence के essential elements क्या है या important elements क्या है. तो first they have said that if mental or physical harm or injury is caused to that woman. Now this mental, physical harm or injury includes physical abuse, sexual abuse, verbal and emotional abuse and economic abuse. If the husband or father is hitting, sexual abuse, any sexual harassment, okay, verbal and emotional abuse. We have seen सास क्या ताने देती है बहू को कि आप बेटा पोता नहीं दे पा रहे हो, है ना, आपको घर का काम करना नहीं आता, आपका तो रंग सूरत ऐसा है. ओके, तो ऐसे कुछ रिमार्क्स जो कि काफी ज्यादा विमेन को इमोशनली ब्रेक करे, वो किस में आएंगे? इमोशनल अब्यूज में.
और इकोनॉमिक अब्यूज। यू आर नॉट गिविंग हर फाइनेंशियल एडिक्वेट फाइनेंशियल रिसोर्सेज जिससे कि वो एक स्टेबल अच्छी लाइफ जी सकती है। सेकेंड पॉइंट इज इफ दैट वुमेन इज हैरेस्ड और एनी हार्म और इंजरी इज कॉज टू एग्रीव्ड पर्सन। इफ यू सी वर्ड रिटन एपी दैट मीन्स एग्रीव्ड पर्सन टू कोहर्स हर फ्रॉम अनलॉफुल डिमांड ऑफ डाउरी और प्रॉपर्टी सो दैट वुमेन वॉट इज बींग डन विद दैट वुमेन ओवर हियर। यहाँ पे उस वुमेन के साथ हैरेसमेंट हो रहा है। क्यों हैरेसमेंट हो रहा है? डाउरी डिमांड को मीट करने के लिए। थर्ड पॉइंट इज दैट शी इज बींग थ्रेटेंड। शी इज बींग थ्रेटेंड और एनी अदर पर्सन रिलेटेड टू दैट एग्रीव्ड पर्सन इज थ्रेटेंड कि या तो आपके साथ हम ए पॉइंट या बी पॉइंट वाली हरकत करेंगे। फॉर एग्जाम्पल देर इज अ वाइफ एंड उस वाइफ का कोई भाई है या कोई बहन है एंड द हस्बैंड इज हैरेसिंग और थ्रेटनिंग दैट ब्रदर और सिस्टर ऑफ द वाइफ। देन वो कौन सी कैटेगरी में आएगा? एनी पर्सन रिलेटेड टू दैट एग्रीव्ड पर्सन। ओके, उसको ये डराया जा रहा है कि या तो ये ए पॉइंट वाला हम आपको कुछ हैरेसमेंट करेंगे, फिजिकल या मेंटल टॉर्चर हो सकता है या किसी तरह की हार्म इंजरी कॉज हो सकती है पॉइंट बी में। एंड द फोर्थ पॉइंट इज दैट एनी अदर हार्म और इंजरी जो कि मेंटली या फिजिकली उस पर्सन को इफेक्ट करती है। इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये रहता है बच्चों कि कई बार प्रिलिमिनरी एग्जाम में सीधा सीधा आपसे फिजिकल सेक्सुअल वर्बल इमोशनल इकोनॉमिक अब्यूज के अंदर के एलिमेंट्स पूछे जाते हैं। अब इसको अच्छे से कहाँ एलिमेंट कर कहाँ डिफाइन कर रखा है? इसको और अच्छे से डिफाइन कर रखा है हमारे एक्सप्लेनेशन में। एक्सप्लेनेशन में आपको कहा कि फिजिकल अब्यूज क्या होता है। तो फिजिकल अब्यूज में बॉडीली पेन हार्म और डेंजर यू माइट हैव स्टडीड इन आईपीसी। जब हम हर्ट की बात करते हैं, ग्रीवियस हर्ट की बात करते हैं, तो वहां पे इंपॉर्टेंट एलिमेंट क्या होता है बच्चों? बॉडीली पेन। किसी तरह का बॉडीली पेन हुआ है, हार्म हुआ है या डेंजर कॉज हुआ है किसको? डेंजर हैज बीन कॉज टू लाइफ लिम्ब और हेल्थ, लाइफ लिम्ब और हेल्थ प्लस एनी असॉल्ट क्रिमिनल फोर्स और क्रिमिनल इंटिमिडेशन हैज बीन कॉज टू दैट वुमेन, देन इट विल अमाउंट टू फिजिकल अब्यूज। शारीरिक पीड़न, प्रतिपीड़न किसी चीज की गई है विमेन को, दैट विल अमाउंट टू योर फिजिकल अब्यूज। सेकेंड इज सेक्सुअल अब्यूज। एनी ह्यूमिलेशन डिग्रेड्स और वायलेट्स, एनीथिंग विच ह्यूमिलेट्स डिग्रेड्स और वायलेट्स द डिग्निटी ऑफ द विमेन, इट विल अमाउंट टू सेक्सुअल अब्यूज। थर्ड पॉइंट इज वर्बल एंड इमोशनल अब्यूज। यहाँ पे सीधी बात है, ताने कसे जाते हैं महिला को ताकि वो इमोशनली टूट जाए। इंसल्ट रिडिक्यूल और ह्यूमिलिएशन और नेम कॉलिंग फॉर नॉट हैविंग अ मेल चाइल्ड। वी नो वी आर लिविंग इन अ मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी जहां पर कि काफी बार सिर्फ और सिर्फ लड़का ही पैदा करने पर एक बहू पर सबसे ज्यादा प्रेशर दिया जाता है और अब वो नहीं पैदा कर पाती है तो उसको ताने दिए जाते हैं, दैट विल फॉल इनटू द कैटेगरी ऑफ वर्बल और इमोशनल अब्यूज प्लस थ्रेट टू कॉज फिजिकल पेन। साथ ही साथ डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है कि आपको ऐसा कुछ फिजिकल पेन कॉज कर दिया जाएगा। एंड फोर्थ इज इकोनॉमिक अब्यूज। इकोनॉमिक अब्यूज की डेफिनेशन या एक्सप्लेनेशन में काफी सारे पॉइंट्स दे रखे हैं विच आई हैव कवर्ड इन द नेक्स्ट स्लाइड। इकोनॉमिक अब्यूज को हम थ्री कैटेगरीज में या थ्री काइंड्स में डिस्ट्रीब्यूट करके याद करेंगे। वेयर फर्स्ट इज दैट द वुमेन इज डिप्राइव्ड, उसको वंचित रखा जा रहा है। She is deprived from what? She is deprived from any economic or financial resources. For example, अच्छे से रहना चाहती है, अच्छे कपड़े पहनना चाहती है, अच्छा खाना पीना चाहती है, बट उसको ये चीजें नहीं दी जा रही है, उसको वंचित रखा जा रहा है, उसका स्त्री धन छीन लिया जा रहा है, हर प्रॉपर्टी दैट कैन बी अ ज्वाइंट प्रॉपर्टी और अ सेपरेट प्रॉपर्टी। ज्वाइंट प्रॉपर्टी विद होम? विद रिस्पॉन्डेंट, विद रिस्पॉन्डेंट, दैट इज शी इज ज्वाइंट ओनर इन अ प्रॉपर्टी विच इज शेयर्ड बाय द रिस्पॉन्डेंट और रेंट और मेंटेनेंस इज नॉट गिवन टू हर। सेकेंड इज डिस्पोज और एलियनेट, मतलब उस विमेन की कोई प्रॉपर्टी को एलियनेट किया जा रहा है, सेल आउट किया जा रहा है, या तो वो हाउस होल्ड इफेक्ट हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल शी इज हैविंग अ स्कूटी, उसको बेच दिया, नाउ हाउ इज शी गोइंग टू विजिट हर फैमिली। तो ऐसे कोई हाउस होल्ड इफेक्ट जो कि इंपॉर्टेंट है उस विमेन के सर्वाइवल के लिए। सेकेंड एनी असेट मूवेबल और इमूवेबल, कोई वैल्यूबल्स है, उसके शेयर है, सिक्योरिटी है, बॉन्ड है, उसको एलिनेट किया, एलिनेट मीन्स टू सेल आउट। एंड थर्ड इज प्रोहिबिट एक्सेस टू रिसोर्स एंड फैसिलिटी विच एग्रीव्ड पर्सन इज एंटाइटल्ड टू यूज। प्रोहिबिट किया जा रहा है, प्रतिषेध किया जा रहा है किस चीज के लिए कि शी इज नॉट गोइंग टू हैव एक्सेस टू सच रिसोर्सेज जो कि उसका यूज करने का अधिकार और वो करेगी।
फॉर एग्जाम्पल, सास ने बहू को जाके रूम में बंद कर दिया कि आप बाथरूम में नहीं जा पाए, या फिर बाथरूम में बंद कर दिया कि आप बाहर नहीं आ पाए, या फिर फ्रिज को ताला लगा दिया, पानी है कुछ भी किसी तरीके का पानी बंद कर दिया कि नहीं आप पानी नहीं पी सकते. सो दीज आर द थिंग्स विच शी इज एंटाइटल्ड टू यूज. अगर वो ये सारी चीजें नहीं करेंगी शी माइट डाई. सो यहाँ पे है प्रोहिबिशन, यहाँ पे है कि उसके कोई सामान को बेच दिया है, यहाँ पे है कि बेचा तो नहीं जा रहा है बट आप उसको डिप्राइव कर रहे हो, उसको उस चीज से दूर रख रहे हो. सो दैट कम्स अंडर योर इकोनॉमिक अब्यूज. नाउ वी विल कम ऑन टू और मूव ऑन टू अनदर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है आपका प्रोटेक्शन ऑफिसर, सर्विस प्रोवाइडर, मैजिस्ट्रेट एंड स्टेट गवर्नमेंट. सबसे पहले समझते हैं प्रोटेक्शन ऑफिसर क्या है. देखो बच्चों, प्रोटेक्शन ऑफिसर अंडर योर डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट एंड प्रोबेशन ऑफिसर अंडर योर प्रोबेशन ऑफिसर सॉरी प्रोबेशन ऑफेंडर्स एक्ट, राइट. तो इस केस में प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स एक्ट, इन दोनों ही केसेस में या इन दोनों ही एक्ट में ये जो हमारे स्पेशल ऑफिसर्स हैं इनकी ड्यूटी और इनका रोल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, इनकी ड्यूटी या इनका रोल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है. तो यहाँ पे सबसे पहले अगर किसी भी तरह का डोमेस्टिक वायलेंस होता है तो हम इंफॉर्मेशन किसको दे सकते हैं, हम इंफॉर्मेशन दे सकते हैं प्रोटेक्शन ऑफिसर का. दिस प्रोटेक्शन ऑफिसर इज एक्सक्लूसिवली अपॉइंटेड टू इंश्योर कि विमेन की डिग्निटी या विमेन विमेन की सेफ्टी को प्रोटेक्ट किया जा सके. सो सेक्शन 4 एक जनरल रूल देता है या कह सकती हूं एक इम्यूनिटी सेक्शन है हर उस पर्सन के लिए जो जाके प्रोटेक्शन ऑफिसर को इंफॉर्मेशन देता है दैट एनी सच डोमेस्टिक वायलेंस इज टेकिंग प्लेस और लाइकली टू टेक प्लेस. यू आर लिविंग इन अ एरिया, ओके, यू आर लिविंग इन अ लोकैलिटी और आप देखते हैं कि आपके सामने वाला जो घर है वहां पे किसी प्रकार का हिंसा हो रहा है, घरेलू हिंसा हो रहा है, तो यू डू हैव द राइट दैट यू कैन गो एंड फाइल अ कंप्लेन बिफोर प्रोटेक्शन ऑफिसर और गिव इंफॉर्मेशन टू दैट प्रोटेक्शन ऑफिसर. एंड इफ यू गिव दैट इंफॉर्मेशन देन नो सिविल और क्रिमिनल लाइबिलिटी विल बी इम्पोज ऑन यू. सेक्शन नंबर 5 कहता है कि प्रोटेक्शन ऑफिसर प्लस पुलिस ऑफिसर, सर्विस प्रोवाइडर और मजिस्ट्रेट की क्या ड्यूटी होगी अगर उनके पास ऐसी कोई कंप्लेन आती है कि कोई डोमेस्टिक वायलेंस कंडक्ट हो रहा है. Then in that case, the first step that they are going to do on receiving the complaint is that they are going to present or they are going to proceed to that place where domestic violence is taking place or has taken place. They have to proceed to that place. And वहां पहुंचने के बाद they are going to inform the aggrieved person, that woman, that she has following 5 kinds of rights. First is that she has right to apply for any of the relief under this act. कि उसके पास पूरा अधिकार है वो इस अधिनियम में दिए गए किसी भी अधिकार का प्रयोग करते हुए किसी भी प्रकार की रिलीफ यहाँ पे या अनुतोष प्राप्त कर सकती है. और उन अनुतोष में क्या आएगा, प्रोटेक्शन ऑफ प्रोटेक्शन ऑर्डर, मॉनेटरी रिलीफ, कस्टडी ऑर्डर, कॉम्पनसेशन ऑर्डर और रेजिडेंशियल ऑर्डर. सेकेंड इज दैट दिस प्रोटेक्शन ऑफिसर, पुलिस ऑफिसर और सर्विस प्रोवाइडर और मजिस्ट्रेट हैज टू इन्फॉर्म कि यार आपके पास फैसिलिटी है फॉर सर्विस प्रोवाइडर्स, कि आप सर्विस प्रोवाइडर के द्वारा दी गई फैसिलिटी को अवेल कर सकते हैं. यू हैव फैसिलिटी फॉर प्रोटेक्शन ऑफिसर ऑल्सो, ही इज गोइंग टू प्रोटेक्ट यू. थर्ड फोर्थ इज दैट यू हैव राइट टू फ्री लीगल एड अंडर लीगल सर्विस अथॉरिटीज. एंड द फाइनल इज दैट शी हैज राइट टू फाइल कंप्लेन अंडर सेक्शन 498A ऑफ IPC विच डील्स विद क्रुएलिटी बाय हस्बैंड और द रिलेटिव्स ऑफ द हस्बैंड. तो जब इन चारों में से किसी पर्सन को पता चल रहा है ऐसी कोई कंप्लेन आई है तो जाके आप महिला को इन्फॉर्म कीजिए दैट शी हैज द राइट. सो दे आर ड्यूटी बाउंड टू इन्फॉर्म द फीमेल अबाउट हर राइट्स अंडर DV एक्ट एंड इवन अंडर योर IPC. नाउ वी हैव क्लब्ड 4 सेक्शंस ऑन द बेसिस ऑफ 1 वर्ड दैट इज ड्यूटी. वी हैव 4 काइंड्स ऑफ पीपल और इंस्टीट्यूशन ओवर हियर जिनकी हमें ड्यूटी एक साथ पढ़ सकते हैं. तो पहले हम पढ़ेंगे सेक्शन नंबर 6 में शेल्टर होम की क्या ड्यूटी है, सेक्शन नंबर 7 में मेडिकल फैसिलिटी की क्या ड्यूटी है, सेक्शन नंबर 9 में प्रोटेक्शन ऑफिसर्स की क्या ड्यूटीज एंड फंक्शंस है, एंड सेक्शन नंबर 10 में पढ़ेंगे, नॉट 10, 11, बिकॉज 10 डील्स विद योर सर्विस प्रोवाइडर, 11 में पढ़ेंगे कि गवर्नमेंट की क्या ड्यूटी है. 6 सेज दैट अंडर शेल्टर होम, आपके शेल्टर होम की ये ड्यूटी रहेगी कि वो एग्रीव्ड विमेन को शेल्टर प्रोवाइड करे किसके रिक्वेस्ट पे, या तो उस एग्रीव्ड पर्सन के खुद के रिक्वेस्ट पे और ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ द प्रोटेक्शन ऑफिसर और ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ द सर्विस प्रोवाइडर्स. नाउ
जस्ट वेट फॉर फ्यू मिनट्स, वी विल ऑल्सो डिस्कस दैट हु इज अ सर्विस प्रोवाइडर. सर्विस प्रोवाइडर यहाँ कर क्या रहा है एग्जैक्टली, या कौन सर्विस प्रोवाइडर बन सकता है, वी विल बी डीलिंग इन नेक्स्ट 10 to 5 minutes. ओके, सेकेंड इज योर सेक्शन नंबर 7 सेज मेडिकल फैसिलिटीज. वी हैव टू लेट दैट वुमेन नो कि आपके पास मेडिकल फैसिलिटी अवेल करने का भी राइट है. अब वो वुमेन या तो खुद से या प्रोटेक्शन ऑफिसर या यहां पर भी वापस से सर्विस प्रोवाइडर क्या करेगा, वो मेडिकल फैसिलिटी को रिक्वेस्ट करेगा दैट काइंडली प्रोवाइड एनी मेडिकल एड टू सच एग्रीव्ड वुमेन, टू सच वुमेन हु हैज बीन अ विक्टिम ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस. नेक्स्ट सेक्शन है सेक्शन नंबर 9, जो कि कहता है कि हमारे प्रोटेक्शन ऑफिसर की ड्यूटी क्या होगी. वो हम यहां नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वो बहुत सारी ड्यूटी है, उसको हम पढ़ेंगे 8 के साथ. सेक्शन नंबर 8 एंड सेक्शन नंबर 9 आर टू बी स्टडीड टुगेदर. रीजन बीइंग सेक्शन नंबर 8 मेंशंस अबाउट द अपॉइंटमेंट ऑफ द प्रोटेक्शन ऑफिसर एंड सेक्शन नंबर 9 मेंशंस अबाउट द ड्यूटीज एंड फंक्शंस. 8 में अपॉइंटमेंट, 9 में ड्यूटीज एंड फंक्शंस. सेक्शन नंबर 11 मेंशंस कि इस एक्ट में आपके गवर्नमेंट की क्या ड्यूटी रहने वाली है. सो गवर्नमेंट इज ऑल्सो ड्यूटी बाउंड टू परफॉर्म सर्टन एक्शंस और टेक सर्टन स्टेप्स. यहाँ पे गवर्नमेंट मीन्स बोथ गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट एज वेल एज स्टेट गवर्नमेंट. दे आर ड्यूटी बाउंड टू इंश्योर द पब्लिसिटी ऑफ द एक्ट इन द पब्लिक मीडिया. उनको अवेयरनेस क्रिएट करना है. ओके, ठीक वैसे ही जैसे हमने पॉक्सो के वक्त पढ़ा था कि अवेयरनेस या मॉनिटरिंग और इम्प्लीमेंटेशन का ड्यूटी किसका बनता है. सेकेंड इज अवेयरनेस ट्रेनिंग प्रोग्राम टू द ऑफिसर्स. अगर उनके सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के कोई ऑफिसर्स हैं तो आप उनको सर्विसेज प्रोवाइड कराइए या फिर उनको ट्रेनिंग दीजिए दैट इन केस इफ यू फाइंड एनी सच डोमेस्टिक वायलेंस टेकिंग प्लेस, तो दिस इज द प्रोसीजर, दीज आर द स्टेप्स दैट यू नीड टू फॉलो. थर्ड पॉइंट इज कोऑर्डिनेशन बिटवीन द डिपार्टमेंट एंड द डिफरेंट मिनिस्ट्रीज. डिपार्टमेंट्स एंड डिफरेंट मिनिस्ट्रीज कैन बी वेलफेयर मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री लुकिंग बिहाइंड द वुमेन और चिल्ड्रन वेलफेयर. एंड फोर्थ इज protocols for government ministries so that they can ensure the better implementation or execution of the provisions of this act. This is the duty of the government under section number 11. Let's revise it again. हम लोग सेक्शन नंबर 3 में डोमेस्टिक वायलेंस की डेफिनेशन पढ़ के आए. सेक्शन नंबर 4 में हमने बोला कि अगर इन्फॉर्मेशन दिया किसको, अगर इन्फॉर्मेशन दिया हमने प्रोटेक्शन ऑफिसर को तो कोई भी सिविल या क्रिमिनल लायबिलिटी नहीं. सेक्शन नंबर 5 में हमने ड्यूटी बताई प्रोटेक्शन ऑफिसर, पुलिस ऑफिसर, मजिस्ट्रेट और सर्विस प्रोवाइडर की. सेक्शन नंबर 6 में हमने शेल्टर होम का ड्यूटी पढ़ा. सेक्शन नंबर 7 में मेडिकल फैसिलिटी का पढ़ा. सेक्शन नंबर 8 और 9 को साथ में पढ़ेंगे जो प्रोटेक्शन ऑफिसर से डील करता है. सेक्शन नंबर 10 में बात की गई है हमारे सर्विस प्रोवाइडर कौन होगा. सेक्शन नंबर 11 में वी हैव स्टडीड दैट व्हाट इज द ड्यूटी ऑफ द गवर्नमेंट. नाउ लेट्स मूव ऑन टू फर्दर सेक्शंस. बात करेंगे प्रोटेक्शन ऑफिसर की. प्रोटेक्शन ऑफिसर की सेक्शन नंबर 8 और 9 में बात करने के बाद शायद हम सीधा जंप करेंगे कुछ ऐसे प्रोविजंस डील करेंगे जहां पे प्रोटेक्शन ऑफिसर ने अगर कोई ऑफेंस कमिट किया है तो उसकी क्या लायबिलिटी बनेगी, या प्रोटेक्शन ऑफिसर पब्लिक सर्वेंट है या नहीं है. वो सारे सेक्शंस हमें एक साथ पढ़ने हैं. देखो स्टूडेंट्स, मैंने हमेशा बोला है जब भी आप माइनर लॉ पढ़ रहे हैं तो माइनर लॉ में भी बहुत ऐसे सेक्शंस हैं जो बिखरे हुए हैं. हमें सब कीवर्ड्स को पकड़ना है और उनसे रिलेटेड सारे सेक्शंस को कनेक्ट करना है. इन द सेम मैनर आई हैव कनेक्टेड ऑल द सेक्शंस दैट आर रिलेटेड टू योर प्रोटेक्शन ऑफिसर इन वन सिंगल स्लाइड. दिस यू कैन सी प्रोटेक्शन ऑफिसर्स ऑल प्रोविजंस आर मेंशनड इन वन सिंगल स्लाइड. फर्स्ट वी विल सी दैट हु अपॉइंट्स योर प्रोटेक्शन ऑफिसर. ही इज अपॉइंटेड बाय स्टेट गवर्नमेंट. स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ये अपॉइंट होती है, इनकी नियुक्ति होती है. एंड दे हैव टू इंश्योर कि एज फार एज इट इज पॉसिबल दे अपॉइंट अ विमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर हु इज क्वालिफाइड एंड एक्सपीरियंस एनफ टू डील विद द ऑफेंसेस ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस. देन व्हाट आर द ड्यूटीज एंड फंक्शंस ऑफ सच प्रोटेक्शन ऑफिसर. उसकी ड्यूटी बनती है दैट द प्रोटेक्शन ऑफिसर इज गोइंग टू असिस्ट योर मैजिस्ट्रेट इन डिस्चार्ज ऑफ द फंक्शंस और इन डीलिंग विद द डोमेस्टिक वायलेंस केसेस. मेक DIR दैट इज डोमेस्टिक इंसिडेंट रिपोर्ट. डोमेस्टिक इंसिडेंट रिपोर्ट. थर्ड इज मेक एप्लीकेशन टू मैजिस्ट्रेट इफ एग्रीव्ड पर्सन डिजायर्स. मान लीजिए एग्रीव्ड पर्सन इज नॉट एडुकेटेड, शी इज इलिटरेट, शी डज नॉट नो द प्रोसीजर टू फाइल द कंप्लेन, देन शी कैन आस्क द प्रोटेक्शन ऑफिसर kindly file a complaint on her behalf. Then in that case, protection officer has to do what has been said or what has been
expected or desired by your aggrieved person. Fourth point is that this protection officer has to maintain the list of all the service providers. एक अनुसूची, एक सूची मेंटेन करके रखनी है सर्विस प्रोवाइडर को, सॉरी प्रोटेक्शन ऑफिसर को, किसकी? सर्विस प्रोवाइडर्स की. नाउ व्हाई दिस लिस्ट इज बीइंग मेंटेन्ड, ताकि ये पता रहे कौन कौन से सर्विस प्रोवाइडर क्या क्या सर्विसेज दे सकते हैं डोमेस्टिक वायलेंस के केस में. फिफ्थ इज दैट गिव शेल्टर होम टू एग्रीव्ड पर्सन एंड इट्स कॉपी वंस द शेल्टर होम सर्विस और शेल्टर होम फैसिलिटीज प्रोवाइडेड टू द aggrieved person, then the order giving such facility and its copy, not exact order but the copy of that order under which the aggrieved woman has been given the facility of the shelter home, then such copy is to be given to the police station having the jurisdiction of that shelter home. जहां पे वहां की अधिकारिता आती है उस police station में आपको वो copy देनी है. Get aggrieved person medically examined. And last is ensure the execution of monetary relief under your section number 20. Section based question seedha seedha pucha ja sakta hai. Under which section your protection order, your monetary relief, compensation order, custody order or residential order has been given. So these are the functions of your protection order. Okay, sare students ek bar ye sunenge. Those students who are looking forward to collect this PDF, let me inform you that you are watching this recorded session and once the session gets over, you can check the description box jahan pe aapko link milega. When you click on that link is going to directly take you to the PW app. Kindly download the PW app. When you click on the link, you will be routed towards the Niti batch in the PW app. You have to enroll that batch. That batch is completely free of cost. No amount or no, you can say, even a single penny will be charged from you. But you have to enroll it. Once you get enrolled towards that, in that batch, then what will you do is that you can download the PDF. You will get to see all the lectures that are being conducted on YouTube. You can see the lectures in the app also. Aur wahan se aapko PDF mil jayegi. Along with that, you will also get DPP, that is daily practice question. To wahin se do download the app and do avail the facility of DPPs on the daily basis. Okay, we have finished protection officer. Now we will deal that who is a service provider. एक सर्विस प्रोवाइडर कौन होता है? सर्विस प्रोवाइडर हम कहां पढ़ के आए? सेक्शन नंबर 5 में अभी हम उसका जिक्र करके आए हैं. सेक्शन नंबर 10 डील्स विद टू पॉइंट्स रिगार्डिंग द सर्विस प्रोवाइडर. फर्स्ट इज हु इज सर्विस प्रोवाइडर एंड सेकंड इज व्हाट इज द ड्यूटी ऑफ द सर्विस प्रोवाइडर, ऑल्सो द फंक्शन और द ऑब्जेक्टिव ऑफ द सर्विस प्रोवाइडर. टू टाइप्स ऑफ पीपल कैन बी सर्विस प्रोवाइडर. फर्स्ट इज एनी वॉलंटरी एसोसिएशन, कोई भी ऐसा स्वैच्छिक एसोसिएशन है which has been registered under Society Registration Act 1860 or any company which is registered under Companies Act 1956, then these people can directly go to your state government, directly go to the state government giving an application to register themselves as service provider. अगर कोई service provider के form में register होना चाहता है तो उससे पहले जरूरी है that you have been registered. You have been registered under your Society Registration Act or the company has been registered under Companies Act. Only then sent a state government is going to register you as a service provider. What is the objective? To protect the right and interest of the women, to give legal aid, medicines or financial assistance. And what are the functions? Record domestic incident report, give medical examination to protect, give medical examination of, it is your medical examination reports or whatever the examination or the medical examination of that victim of domestic violence has been done, that has to be provided to the protection officer and provide shelter home to your aggrieved person. Now coming to all those sections which deals with the protection officer, so sabse pehla hamare paas aata hai section number 30 jo ye kehta hai कि अगर कोई भी प्रोटेक्शन ऑफिसर है या सर्विस प्रोवाइडर है, दैट विल बी कॉल्ड एज पब्लिक सर्वेंट फॉर द पर्पस ऑफ सेक्शन 21 ऑफ आईपीसी. 33, 32 हम यहाँ पे स्किप कर रहे हैं. सेक्शन नंबर 32 हम यहाँ पे स्किप कर रहे हैं, जो हम जाके लास्ट या सेकेंड लास्ट स्लाइड में पढ़ने वाले हैं. 33 सेज दैट देयर विल बी पेनल्टी फॉर प्रोटेक्शन ऑफिसर इफ ही डज नॉट डिस्चार्ज हिज ड्यूटी. उसने अपनी कोई भी ड्यूटी को डिस्चार्ज नहीं किया, यहाँ पे पेनल्टी है. पेनल्टी कितना है ध्यान रखना, इन्होंने बोला है 1 साल होगा और फाइन जो कि 20,000 हो सकता है या दोनों हो सकता है.
either 1 year or fine of 20,000 rupees or both. Next is section number 34. Section number 34 says that in case your protection officer has committed any offense, then how the cognizance will be taken? Section number 34 says, यहाँ पे तब तक cognizance नहीं लिया जाएगा, no cognizance will be taken until the sanction from the state government is recovered or is being given. जब तक स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे सैंक्शन नहीं दे देती है, परमिशन नहीं दे देती, कंसेंट नहीं दे देती, तब तक देयर विल बी नो कंप्लेन अगेंस्ट द प्रोटेक्शन ऑफिसर, या फिर उस कंप्लेन का कॉग्निजेंस नहीं लिया जाएगा. सेक्शन नंबर 35 सेज दैट प्रोटेक्शन ऑफिसर इफ ही एक्ट्स इन गुड फेथ में एक्ट किया है, देन नो सूट और प्रोसीडिंग शैल बी इंस्टीट्यूटेड अगेंस्ट दैट पर्सन. नाउ लेट्स अंडरस्टैंड that what is the procedure for obtaining the relief. Women ke saath domestic violence ho gaya, humne bola section number 4 mein koi bhi person information de sakta hai, section number 5 mein protection officer aur in sab ki duties hoti hai, lekin agar us women ko relief leni hai jiske bare mein section number 5 mein protection officer, police officer ya service provider ya magistrate ne us women ko uske rights se aware karwaya hai, and she says that now she wants to take the relief under your chapter number 4, that is from section number 12 to 29, to procedure kya rahegi? Pehle to hum samjhenge hamare paas kitne orders hain, kitne relief hain, aur uske baad samjhenge ki uski procedure kya hogi. Hamare paas major 5 tarah ke orders hain, jisme first is your protection order, next is residential order, uske baad aata hai monetary order, then कस्टडी ऑर्डर, एंड फाइनली यू हैव कॉम्पनसेशन ऑर्डर. इस तरीके से आप याद रखेंगे CRMCC. तो सी के पास एक छोटा सा यू लगाएंगे, दैट मीन्स दैट इज अ कस्टडी ऑर्डर, एंड लास्ट बिकम्स योर कॉम्पनसेशन ऑर्डर. सो सेक्शन नंबर 18, 19, 20, 21, 22 डिफाइंस दैट यहां पे ऐसा ऑर्डर मिला, देन वॉट ऑल थिंग्स विल बी गिवन इन टू दैट ऑर्डर, और वॉट ऑल थिंग्स विल बी इन द फेवर ऑफ द aggrieved person and against the respondent. First, we will begin with the procedure. Procedure को दो हिस्सों में देखने को मिलेगा, 12 to 16 मिलेगा, and उसके बाद 23 to 29 मिलेगा. तो मैम 18 to 22 कहाँ चला गया? 18 to 22 यहाँ चला गया, orders में आ गया है. Now, first step is that you need to file an application. File application कहाँ करोगे? कि आपको relief चाहिए domestic violence के under? यहाँ पे application will be filed either by aggrieved person, protection officer or any other person on the behalf of the aggrieved person. Lekin application file kahan karoge? Magistrate ke paas file karoge. And whenever your magistrate is looking into that complaint, the magistrate will consider the domestic incident report which is given by your protection officer. हम पढ़ के आ चुके हैं ना, सेक्शन नंबर 9 में प्रोटेक्शन ऑफिसर की ड्यूटी है कि वो DIR डोमेस्टिक इंसिडेंट रिपोर्ट प्रिपेयर करेंगे. तो ये डोमेस्टिक इंसिडेंट रिपोर्ट विल बी कंसिडर्ड बाय योर मजिस्ट्रेट बिफोर गिविंग द रिलीफ टू दैट पर्सन. और ये पहली हियरिंग कब होगी, रिलीफ देनी है या नहीं देनी है, पहली हियरिंग कब होगी? विद इन 3 days फ्रॉम द डेट ऑफ रिसीट ऑफ एप्लीकेशन. जिस दिन एप्लीकेशन फाइल की गई है उसके 3 दिन के अंदर अंदर पहली सुनवाई होगी, एंड फाइनल डिपोजिशन या फाइनल डिस्पोजल ऑफ दिस कंप्लेन विल बी विद इन 60 days फ्रॉम द फर्स्ट डे ऑफ हियरिंग. जिस दिन पहली हियरिंग हुई है उसके 60 days के अंदर अंदर द कंप्लेन हैज टू बी फिनिश्ड. सेकेंड स्टेप इज दैट जब आपने एप्लीकेशन दे दी तो यहाँ पे मजिस्ट्रेट साहब नोटिस देंगे. किसको नोटिस देंगे? रिस्पॉन्डेंट को नोटिस देंगे, वरना उस बेचारे को सपना थोड़ी ना आएगा कि उसके अगेंस्ट किसी ने ऐसी कंप्लेन की है डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट में कोई रिलीफ मांगने के लिए. सो नोटिस विल बी सर्व्ड बाय होम, इट विल बी सर्व्ड बाय द मजिस्ट्रेट. बट टू होम विल मजिस्ट्रेट डायरेक्टली गिव सच नोटिस? To the respondent? Answer is no. It is going to serve the notice to the protection officer who is going to forward to the respondent. मतलब magistrates आप directly कुछ नहीं करेंगे. Within 2 days maximum. So protection officer को जब भी ऐसी notice मिलती है magistrate से, उसके 2 दिन के अंदर अंदर they have to forward it to your respondent. And what will be the proof that such notice has been served on the respondent? The declaration of the service that is given by the protection officer. Okay, further aage hota hai, pehle application ho gaya, second mein notice ho gaya, aage section number 14 mein hone wala hai counseling.
देखो कोर्ट ऐसे ही, मजिस्ट्रेट ऐसे ही रिलीफ ग्रांट नहीं करेंगे, दे विल ट्राई देयर लेवल बेस्ट टू सी इफ देयर कैन बी एनी सॉर्ट ऑफ कंसिलिएशन बिटवीन द रिस्पोंडेंट एंड द एग्रीव्ड पर्सन। किसी तरह का समाधान हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं होगा तो फिर रिलीफ ग्रांट होगी। तो काउंसलिंग विल बी टेकन प्लेस सॉरी काउंसलिंग विल टेक प्लेस बिटवीन योर एग्रीव्ड पर्सन एंड रिस्पोंडेंट। या तो सिंगली हो सकती है, ज्वाइंटली हो सकती है, दोनों को आमने सामने बिठाया जा सकता है, जैसे हमने तनु वेड्स मनु में देखा है। या अकेले उनकी काउंसलिंग हो सकती है टू एक्चुअली फाइंड दैट व्हाट इज द लूप होल और वेयर द प्रॉब्लम लाइज। ओके, काउंसलिंग विल बी डन बाय होम, बाय द मेंबर्स ऑफ द सर्विस प्रोवाइडर। सर्विस प्रोवाइडर सेक्शन नंबर 10, जहां पे हमने बोला हु इज गोइंग टू अपॉइंट सर्विस प्रोवाइडर, स्टेट गवर्नमेंट एंड व्हाट ऑल आर द ड्यूटीज। ओके, एंड हु कैन बी अ सर्विस प्रोवाइडर, एनी वॉलंटरी एसोसिएशन। याद करो स्टूडेंट्स वापस से, जैसे जैसे पढ़ते जा रहे हैं, एनी वॉलंटरी एसोसिएशन हु हैज रजिस्टर्ड इटसेल्फ अंडर सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट, और एनी कंपनी हु हैज रजिस्टर्ड इटसेल्फ अंडर कंपनीज एक्ट एंड दे गो टू द स्टेट गवर्नमेंट टू रजिस्टर देमसेल्फ एज द सर्विस प्रोवाइडर। ओके, सो आफ्टर काउंसलिंग द नेक्स्ट हियरिंग विल टेक विद इन 2 months। इफ दे फील दैट नो कंसिलिएशन कैन बी एक्सपेक्टेड, नो सेटलमेंट कैन बी एक्सपेक्टेड, then they will give another date for the hearing and which shall be within 2 months from the date of the counseling. Section number 15 says that magistrate can take the assistance of the welfare expert who shall be a woman. Section 16 says that such proceeding has to take place in camera. That is the privacy or the the privacy of the parties or the matter or the identity will be ensured. सेक्शन नंबर 17 सेज राइट टू रिसाइड इन शेयर्ड हाउसहोल्ड। ये अति महत्वपूर्ण सेक्शन है, ये यहाँ पे एक एग्रीव्ड पर्सन का या किसी भी विमेन का राइट टू रिसाइड इन शेयर्ड हाउसहोल्ड, साझी गृहस्थी में रहने का अधिकार के बारे में सेक्शन नंबर 17 बताता है, जिसके बारे में हम लास्ट में कुछ सेक्शंस या हम कह सकते हैं कि लैंडमार्क केसेस डिस्कस करने वाले हैं। एक्सेप्ट प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय द लॉ। If your law says that a particular woman does not have the right to stay in shared household, then she cannot. Okay? Otherwise, she has the right. Now let's understand the orders. Section number 18 to 22. ये पांच टाइप के हम orders पढ़ने वाले हैं. First is your section number 18, which says protection order कब मिलेगा और किन-किन चीजों से protection मिलने वाली है. It says that if the magistrate has the opinion. After considering the case prima facie, magistrate has the opinion that yes, domestic violence has taken place or is likely to take place. Then the magistrate will pass a protection order in the favor of the aggrieved person and against respondent. Now, what will be written in that order? That listen, Mr. Respondent, you have to prohibit yourself. Khud ko aap pabandh karenge kis cheez se? First, that respondent is not going to commit any domestic violence again on that woman, or he will not aid or abet any domestic violence to be conducted by any other person. He will not enter the place of employment, the place where that woman or the aggrieved person is employing, doing work, or the school of that your aggrieved person. Fourth is not try to communicate with aggrieved person. You have to ensure that you are maintaining a better or a sufficient or enough distance with that aggrieved person. Fifth is alienate any asset or bank or locker or stri dhan of that woman. Jo jaisa hai wo waisa hi rehne wala hai. You are not going to alienate or dispose any of the property of that aggrieved person. Or even try to cause violence to the dependents of aggrieved person. उसके ऊपर आश्रित कोई भी व्यक्ति है, that can be her family members, her parents, her children, her brothers and sisters, उनको कोई भी तरीके का नुकसान या violence नहीं, क्षति नहीं पहुंचाई जाएगी. Section number 19 says residence order. What is a residence order? The word residence itself says that यहाँ पे women को हम किसी तरीके का residence देंगे so that she is able to live free. Whenever the residence order is given, the magistrate is going to ask the respondent to prohibit or to restrict the respondent from disturbing the aggrieved person in possession of the shared household. There will be a home. Okay, there will be a home जहां पे पहले रिस्पॉन्डेंट एंड एग्रीव्ड पर्सन साथ में रहते थे, बट नाउ सिंस एग्रीव्ड पर्सन हैज फाइल्ड एन एप्लीकेशन अंडर सेक्शन नंबर 19,
to the magistrate asking for a residential order because a domestic violence is caused against her and she is afraid ki aage kuch zyada ghatak ho, usse pehle main apni suraksha sunishchit kar lu. Then in that case, aggrieved person ne jab section 19 mein aisa koi complaint, sorry, aisi koi relief ki demand ki hai, then this respondent will be asked to maintain distance, या वहां पे जो women रह रही है उस shared household में उसको disturb नहीं करना है, बात नहीं करना है, छेड़ना नहीं है. Second is remove respondent from the shared household. पतिदेव को कहा जाएगा आप घर से बाहर निकलिए, आप किसी rented place पे जाइए, कृपया करके wife के साथ कुछ दिन नहीं रहेंगे. लेकिन this point is not going to apply where the respondent is women. Now we know Hiralal Harsora versus Kusum Narottam Das Harsora 2016 के case में now it is being said that respondent can be women. So when respondent can be women, अगर सासू माँ कोई ऐसा domestic violence बहु पे कर रही है तो can we ask that mother-in-law to vacate that house? No. Reason being that mother-in-law is also women and we need to ensure her dignity, her respect and her safety as well. So a woman will not be asked to remove herself from that respondent or shared household. Third is we will restrict the respondent or the relative of the respondent not to enter the shared household where the aggrieved person is residing. To maintain distance, you are not going to enter this house, neither the respondent nor the relatives of the respondent. Restrict from disposing the shared household. पता चला कि वाइफ को यहाँ पे कोर्ट ने आदेश दिया है रहने को और हस्बैंड को बोला प्लीज मेंटेन डिस्टेंस एंड क्योंकि वो हस्बैंड को घर बिलोंग करता था उसने रातों रात भेज दिया. नो यू आर नॉट गोइंग टू सेल दैट हाउस बिकॉज यहाँ पे उस विमेन की सिक्योरिटी को इंश्योर किया जा रहा है. रिस्ट्रिक्ट रिनाउंसिंग एग्रीव्ड पर्सन फ्रॉम द राइट इन शेयर्ड हाउस होल्ड. दैट रिस्पॉन्डेंट आप कुछ भी ऐसा नहीं करोगे जहां पे आप एग्रीव्ड पर्सन को कंपेल करें कि वो अपना राइट इस घर में रेनाउंस कर दे, वेव ऑफ कर दे. नो, इफ शी हैज इक्वल राइट इन दैट हाउस, आइदर इट कैन बी अ हस्बैंड वाइफ, आइदर इट कैन बी ब्रदर सिस्टर्स, सो इन केस ऑफ दैट वेमेन इज हैविंग इक्वल राइट इन दैट हाउस, यू आर नॉट गोइंग टू कंपेल दैट वेमेन फ्रॉम वेविंग ऑफ हर राइट और रेनाउंसिंग हर राइट. ओके, एंड लास्ट पॉइंट इज दैट you can or the magistrate can under the order passed under section 19 ask to arrange the alternate accommodation for aggrieved person. Ek accommodation alag se dijiye, aapko is ghar mein rehna rahiye but ek alag se accommodation women ke liye dijiye, ya to us ghar mein dijiye or find out a rented house for her. Along with that there are 5 more points which can be passed in the order under section 19 which says order to protect the child of aggrieved person or the aggrieved person herself. Second is to execute a bond. The respondent can be asked to execute bond with surety, with surety or without surety. And this bond shall be deemed to be a bond under chapter 8 of CRPC, that is bond for or security for keeping good behavior, keeping peace or good behavior. Next is direct the protection officer to give protection to aggrieved person. यहाँ पे रेजिडेंशियल ऑर्डर के साथ साथ अंडर सेक्शन 19 मजिस्ट्रेट कैन आस्क प्रोटेक्शन ऑफिसर टू गिव प्रोटेक्शन टू एग्रीव्ड पर्सन. फोर्थ इज इम्पोज ऑब्लिगेशन ऑन द रिस्पोंडेंट टू पे द रेंट्स और एनी फाइनेंशियल नीड टू द एग्रीव्ड पर्सन इफ द हाउस इज रेंटेड. इफ द हाउस वॉज रेंटेड एंड नाउ द रिस्पोंडेंट हैज बीन आस्क्ड टू वेकेट दैट हाउस, द हस्बैंड हैज बीन आस्क्ड टू वेकेट दैट हाउस, देन एन ऑब्लिगेशन माइट बी पुट ऑन द हस्बैंड टू पे द रेंट ऑफ दैट हाउस. And the last is that the magistrate can direct the respondent to return any stridhan which he has taken from the aggrieved person. Us mahila ko uska stridhan wapas dijiye. Coming to section number 20, which says monetary relief. There's a difference between word monetary relief and compensation order. So first we will study section number 20 properly and then we will compare it with your section number 22 which deals with your compensation order. Monetary relief में magistrate will direct your respondent to pay. Pay किसको करेंगे? Obviously aggrieved person को pay करेंगे. What will be paid to the aggrieved person? For any losses or expenses suffered by aggrieved person or child. This respondent committed any physical abuse. मान लीजिए इसने कोई physical abuse commit किया किसके ऊपर? Aggrieved person पे.
उसकी कोई चीज फेंक दी, कोई लैपटॉप था, कोई फोन था, वो फेंक दिया, तो शी हैज इनकर्ड लॉसेस. फॉर एग्जाम्पल, ही हैड हिट वेरी हार्ड टू द वुमेन दैट शी कुड नॉट गो टू हर ऑफिस, कुड नॉट गो टू ऑफिस, शी वॉज बेड रिडन फॉर 15 डेज. तो ऑब्वियसली बात है, सैलरी उसको पूरे महीने में से आधी ही मिली, उसका लॉस हुआ है. देन इन दैट केस द रिस्पॉन्डेंट विल बी आज टू गिव द मॉनिटरी रिलीफ फॉर द लॉसेज दैट शी हैज सफर्ड. तो कौन कौन से लॉस या एक्सपेंसेस हो सकते हैं? लॉस ऑफ अर्निंग, आई गिव यू द एग्जाम्पल. सेकेंड इज मेडिकल एक्सपेंसेस, शी गॉट स्टिचेस ऑन हर फोरहेड. थर्ड इज लॉस, डैमेज और डिस्ट्रक्शन, दिस इज विद रिस्पेक्ट टू एनी काइंड, एनी मेटेरियलिस्टिक आइटम. लैपटॉप फेंकना, फोन फेंकना, अलमारी को तोड़ देना, गीजर को तोड़ देना, एसी या आपका वॉशिंग मशीन हो गया, वो सारा अगर उस फीमेल का था एंड दैट हैज बीन डिस्ट्रॉयड बाय द रिस्पॉन्डेंट, देन द रिस्पॉन्डेंट हैज टू पे अमाउंट टू दैट लेडी. एंड फोर्थ इज मेंटेनेंस टू एग्रीव्ड पर्सन और चाइल्ड, एंड दिस कैन बी इन एडिशन टू द मेंटेनेंस दैट शी कैन डिमांड अंडर सेक्शन 125. 125 सीआरपीसी में भी वुमेन मेंटेनेंस ले सकती है और यहां पर भी ले सकती है. यू अंडरस्टैंड द डिफरेंस और द ग्राउंड्स ऑफ मेंटेनेंस अंडर बोथ द सेक्शन. 125 में मेंटेनेंस क्यों दिया जा रहा है? बिकॉज द हस्बैंड इज निग्लेक्टिंग, विलफुली निग्लेक्टिंग द वाइफ. ओके, एंड द वाइफ इज नॉट हैविंग सफिशियंट रिसोर्सेज टू टेक केयर ऑफ हरसेल्फ. But under section number 20, due to domestic violence, she has suffered any losses or expenses. तो वो section 20 में भी ले सकती है DV Act के monetary relief और साथ ही साथ 125 of CRPC में भी ले सकती है, क्योंकि दोनों के grounds अलग हैं. How much monetary relief will be given? It should be adequate, fair and reasonable. Copy of order किसको दिया जाएगा? Copy of order will be given to the parties to that suit or to that complaint. और द पुलिस स्टेशन इन चार्ज वेयर द रिस्पॉन्डेंट रिसाइड्स, जिस जगह पे आपका रिस्पॉन्डेंट रिसाइड कर रहा है उस ज्यूरिसडिक्शन में जो पुलिस स्टेशन है वहां पे यू हैव टू गिव द कॉपी ऑफ ऑर्डर ऑफ दिस मॉनेटरी रिलीफ. व्हेन इट इज टू बी पेड, कितने टाइम पीरियड में पे करना है वो आपके ऑर्डर में लिखा हुआ होगा. एंड इफ दिस रिस्पॉन्डेंट फेल्स टू पे, मान लीजिए इसने पे किया ही नहीं, देन इन दैट केस व्हाट? Then in that case, we will recover that fine amount or the monetary or the money from the respondent's employer or debtor. Respondent के मालिक से, जहां पे वो काम करते हैं उस employer से करेंगे, that is नियोजक से हम amount को recover करेंगे, या फिर debtor. Can I say this is something similar to your garnishee order under CPC, that is debtor of judgment debtor. तो यहां पर भी respondent का कोई debtor है जिससे कि रिस्पोंडेंट को पैसे लेने हैं, पैसे अपने वापस लेना है, ऋण वापस लेना है, तो उसको बोला जा सकता है दैट इंस्टेड ऑफ रिटर्निंग इट टू रिस्पोंडेंट, डायरेक्टली रिटर्न इट टू दैट विमेन हु इज द विक्टिम ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस कॉज्ड बाय दैट रिस्पोंडेंट. ओके, नाउ वी विल कम टू सेक्शन 22 व्हिच सेज कॉम्पनसेशन ऑर्डर. कॉम्पनसेशन ऑर्डर इज फॉर द मेंटल टॉर्चर एंड द इमोशनल डिस्ट्रेस दैट शी हैज सफर्ड. कॉम्पनसेशन इज ऑलवेज फॉर द mental agony and not for any type of destruction, loss of earning, understand, or medical expenses. So compensation jo yahan pe mil raha hai wo health basis pe mil raha hai and for any injury that is caused. Next we will come to section number 21 which deals with your custody order. Custody order, kiski custody? Bachcho ki custody. Custody of child will be given to aggrieved person and is custody order को कभी भी दिया जा सकता है. दैट इज ये ऑर्डर जो कस्टडी से रिलेटेड है, इट कैन बी गिवन एट एनी स्टेज ऑफ हियरिंग ऑफ द एप्लीकेशन एंड इन दैट एप्लीकेशन इटसेल्फ मैजिस्ट्रेट इज गोइंग टू मेंशन दैट यस वी अलाउ द रिस्पोंडेंट टू विजिट एट दैट प्लेस वेयर द चाइल्ड इज रिसाइडिंग विद द एग्रीव्ड पर्सन. बोल सकते हैं फादर को कि चलो ठीक है आप जाइए, मिल सकते हैं अपने बच्चे से जहां पे वो एग्रीव्ड पर्सन दैट इज अपनी वाइफ के अपनी मदर के साथ रह रहा है. But if court finds that the visit of this respondent is harmful either to that child or to that aggrieved woman, then in that case, magistrate can refuse to allow such visits by the respondent. मना कर सकते हैं कि अब आपको वहां पे बच्चे से मिलने दिया नहीं जाएगा. Next is interim and ex parte order. If magistrate finds कि प्राइमा फेसी रिस्पोंडेंट ने डोमेस्टिक वायलेंस कमिट किया है इस एक्ट के अंदर, तो वो इंटरिम एंड एक्स पार्टी ऑर्डर पास कर सकता है. इंटरिम इज दैट वाइल योर
केस इज स्टिल पेंडिंग, नॉट एट द डिस्पोजल बट इंटरिम, दैट इज टेम्पररी। तो यहाँ पे मैजिस्ट्रेट सेक्शन 18, 19, 20, 21, 22 के अंडर इंटरिम ऑर्डर पास कर सकते हैं। 24 says that whenever any order is passed under section 18 to 22 or 23, then that order or the copy of the order will be given free of cost to the parties. Parties include both aggrieved person as well as respondent. And the copy will be given not just to the parties but also to your protection officer as well as to service providers. Now, what will be the duration and the alteration of the order? What will be the duration of that order? Now you might be thinking कि मैम duration of the order क्या specify तो किया ही नहीं है क्योंकि we have orders from 18 to 22 and in fact even 23. तो कौन से वाले order का duration? It is talking about the duration of the order that is protection order given under section number 18. कब तक वो protection आपको provide करवानी पड़ेगी? तो वहाँ पे protection order until your aggrieved person applies for discharge. जब तक उस महिला को ये नहीं लगता that now she can live safely, अब उसे कोई खतरा नहीं है, जब तक वो इस चीज के डिस्चार्ज के लिए नहीं लिख देती है, मजिस्ट्रेट को नहीं बता देती है, तब तक the protection order will continue. And can the orders be altered? Yes, the orders can be altered. Looking into the circumstances of the changes. Maintenance order अगर हम लेते हैं, sorry, अगर हम for example, yes, custody order हमने बोला, क्या उसमें change हो सकता है? Yes. अगर हम बात करें मॉनेटरी रिलीफ की, उसमें चेंज हो सकता है, हो सकता है. अगर विमेन के नीड्स या फाइनेंशियल रिसोर्सेज अगर उसको ज्यादा चाहिए, देन चेंजेस वहां पर भी हो सकते हैं. कमिंग टू सेक्शन नंबर 26 व्हिच सेज रिलीफ अंडर अदर सूट. अगर इस रिस्पोंडेंट के अगेंस्ट हमारे एग्रीव्ड विमेन ने कहीं और या किसी और एक्ट के अंदर कोई सूट फाइल की थी एंड शी हैज रिसीव्ड any type of relief under that suit, then उसकी duty है कि वो magistrate को बताए कि मुझे उस act के अंदर ऐसी relief मिल गई है. Such suit can be or might have been filed either under your civil court, family court or any criminal court. If she has received the relief under section 125 of CRPC, maintenance वहाँ उनको grant हो गया है, then inform the magistrate under this act कि मुझे वहाँ पे ऐसा कोई relief मिल गया है. Then is jurisdiction procedure and appeal. What will be the jurisdiction or which court is going to have the jurisdiction to try any case under Domestic Violence Act? It says that judicial magistrate first class or that metropolitan magistrate in whose local limits the aggrieved person resides. जहाँ पे व्यथित व्यक्ति रहता है या जहाँ पे respondent carries the business or the respondent is employed. Or third is where the cause of action has taken place. Any of these places, ke judicial magistrate first class or metropolitan magistrate can take the cognizance of that matter. And any order passed under section number 18 to 23 is enforceable throughout India. Throughout India, aap usko enforce kar sakte hain. Second is procedure. It says ki section number 12 mein jahan pe aap application de rahe hain relief lene ke liye, 18 to 23 जहां पे हमने 6 टाइप ऑफ ऑर्डर्स पढ़े हैं, है ना, सिर्फ 5 टाइप्स नहीं 6 टाइप भी हैं, दैट इज सेक्शन नंबर 23 में वी हैव इंटरिम ऑर्डर, इंटरिम एंड एक्स पार्टे ऑर्डर एंड सेक्शन नंबर 31. इन सब की प्रोसीजर कौन सी है? द सेम प्रोसीजर दैट इज गिवन अंडर सीआरपीसी और वी विल फॉलो सीआरपीसी सेक्शंस फॉर देयर प्रोसीजर. बट व्हेन इट कम्स टू सेक्शन नंबर 12 और सेक्शन नंबर 23-2, when it comes to section number 23-2, then in that case court can make its own procedure. Court can make its own procedure. Okay, is this clear? Chaliye. See, yahan pe they are saying when they have to dispose of the case, disposal of application under section number 12 or under 23 subsection 2, then the court can make its own procedure. Clear? Now when we talk about appeal, where will appeal lie? If any person is aggrieved by the decision given by your magistrate or judicial magistrate first class or metropolitan magistrate, then the appeal will lie to court of session and within how many days? 30 days from the date of the order. Now we will come to penalty.
रिस्पोंडेंट को बोला गया था दैट यू हैव टू कम्प्लाई विद द प्रोटेक्शन ऑर्डर दैट इज गिवन अंडर सेक्शन नंबर 18, बट ही फेल टू कम्प्लाई विद द प्रोटेक्शन ऑर्डर, या फिर उसने उस प्रोटेक्शन ऑर्डर का ब्रीच किया है, देन दैट केस उस पर पेनल्टी लगेगी. एंड हाउ मच पेनल्टी? 1 year और 20,000 फाइन और बोथ. 1 year और 20,000 रुपीज फाइन और बोथ. एंड इट इज ट्राइबल बाय हुम? हु इज गोइंग टू ट्राई दैट रिस्पोंडेंट फॉर नॉट कंप्लाइंग विद द प्रोटेक्शन ऑर्डर? दैट मजिस्ट्रेट इज गोइंग टू ट्राई दैट रिस्पोंडेंट हु हैज पास द ऑर्डर. जिस मजिस्ट्रेट ने ऑर्डर पास किया, उस ऑर्डर का उल्लंघन अगर यहाँ पे प्रत्यर्थी ने किया है, देन इन दैट केस सेम मजिस्ट्रेट ट्राई करेगा. एंड व्हाइल मजिस्ट्रेट इज ट्राइंग दिस रिस्पोंडेंट फॉर नॉन कंप्लायंस, वहां पे चार्ज एक और सेक्शन का फ्रेम किया जा सकता है. कौन से सेक्शन का? 498A ऑफ आईपीसी. दिस वी रेड अंडर सेक्शन नंबर 5, जहां पे इट इज द ड्यूटी ऑफ प्रोटेक्शन ऑफिसर, पुलिस ऑफिसर, योर मैजिस्ट्रेट. वॉट ड्यूटी इज देयर? That they have to inform the women that she has the right to make complaints under section 498A of IPC. तो दो जगह हमने 498A का जिक्र कर लिया है. Section number 32 which says what will be the nature of the offence, any offence that is committed under this act, it says it will be cognizable and non-bailable. And aggrieved person की sole testimony पर, aggrieved person की sole testimony पर this respondent can be convicted. And he will be held guilty. Last two points are section number 36, which says that this act is not in derogation with any other law. That means this act has its own importance. And section number 37 says who has the power to make rules? It is your central government who has power to make rules. Okay. Now, there are three landmark case. एक हम केस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं. Another landmark case that we have is in 2010 Supreme Court held in D. Velluswamy versus D. Pachaimal that if any person has a keep, okay, has a keep which he uses only for sexual purposes or keeps her as a servant, then it is not the relationship of marriage. It is not the relationship of the marriage. Okay. Second case is Lalita Topo versus State of Jharkhand 2018. यहाँ पे Supreme Court held that any person or any of the two people or the couple who is living in live-in relationship is entitled to relief under Section 125 CRPC also and DVI. That means I can say that any female, कोई भी ऐसी महिला जो live-in relationship में रह रही है अपने partner के साथ, वो maintenance मांग सकती है 125 CRPC में भी and DVI के किसी भी section में. लास्ट केस लॉ दैट वी हैव इज सतीश चंद्र आहूजा वर्सेस स्नेहा आहूजा 2020. यहाँ पे तरुण बत्रा का केस कौन सा था? तरुण बत्रा का केस ओवररूल कर दिया गया था. ओके उस केस में जो हेल्ड किया गया था उस पे एक क्वेश्चन मार्क या कह सकते हैं क्रॉस लगा दिया गया था. एंड इन दिस केस व्हाट डिड सुप्रीम कोर्ट हेल्ड? इट हेल्ड दैट डॉटर इन लॉ हैज राइट टू स्टे इन द इन लॉज हाउस एंड वाइफ हैज राइट इन शेयर्ड हाउसहोल्ड. कौन से सेक्शन में? सेक्शन नंबर 17. सेक्शन नंबर 17 में हमने बोला दैट वुमेन हैज राइट टू स्टे इन शेयर्ड हाउसहोल्ड. 12 से लेके 16 तक हमने प्रोसीजर समझी थी. 12 में वी हैड फाइल्ड एन एप्लीकेशन. 13 में वी वर गिविंग द नोटिस. 14 में वी डिड द काउंसलिंग. अंडर 15 वेलफेयर एक्सपर्ट का असिस्टेंस ले सकता है कोर्ट. 16 में हमने क्या पढ़ा कि 16 में यहाँ पे ट्रायल किस में होगी? कैमरा में होगी. ओके क्लियर? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शंस आपको पता होने चाहिए. नाउ सिंस वी हैव ऑलरेडी फिनिश्ड द रैपिड रिवीजन ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट, नाउ वी विल मूव फॉरवर्ड्स टुवर्ड्स सम ऑफ द इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज. सो द फर्स्ट क्वेश्चन बिफोर अस इज दैट हु इज द एग्रीव्ड पर्सन. दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन. वुमेन हैविंग डोमेस्टिक रिलेशनशिप, वुमेन हु इज इन लिव इन रिलेशनशिप, एनी मदर हुज सन हैज नॉट अलाउड to live with him. The answer is all of the above. So if we see the definition that is given to us, then we will realize that aggrieved person. Achha, aggrieved person kaun si definition mein de rakha hai hume? Aggrieved person ka bhi hum definition padh ke aaye hain. That is given us in, that has been given to us under section 2A. Next question is, monetary relief can be given in which of the following case? If women has suffered loss due to domestic violence,
subject to section 125 of CRPC और husband has failed to maintain the women. So monetary relief की अगर हम बात करेंगे, that is given under section number 20, it is given only if women suffers the loss of earning, medical expenses, okay? Who can be a respondent? Only adult male, any person with whom domestic relationship could be established, relatives of the husband, or none of the above. We have studied the landmark case, that is Hira Lal Harsora versus Kusum Narottam Das Harsora. 2016 case, Supreme Court held that the word adult male is substituted and what word has been added? Any person, to make it gender neutral from the point of offender or from the point of respondent. So now the right answer is B. And the next question before us is economic abuse. What is included in economic abuse? We have studied this economic abuse under section number 3, explanation. Okay, there were four types of abuses: physical, sexual, verbal and emotional, and economic abuse. Deprivation of the stridhan, transfer of stridhan, transfer of share in which the person is interested. It is all of the above. Information to protection officer about domestic violence may be given under section 4. Under section 4, we have said that there will be no civil or criminal proceeding against any person jisne ki domestic violence ka aisa koi information diya hai. So that information can be given by whom? By any person. Okay? Yes, about domestic violence may be given by any person. It is not asking to whom, it is asking by whom. Okay? Insult or ridicule of women not having a child or son is verbal or emotional? Only verbal, only emotional, or gender abuse? It is both. It is verbal as well as emotional, because it is making that women emotionally weak. Who appoints the protection officer under DV Act? Let's first understand that protection officer ke baare mein humein kyaan diya hai. Section number 8 mein uske appointment ke baare mein bataya hai. Section number 9 mein humne kya padha hai? Uske duties kya rehne wale hai ya uske functions kya rehne wale hai. Section number 4 mein humne padha ki aap information de sakte ho kisko, protection officer ko. Section number 5 mein humne protection officer, police officer, मैजिस्ट्रेट और सर्विस प्रोवाइडर की ड्यूटी समझी, जो कि उनकी ड्यूटी किसके अगेंस्ट किसके लिए बनती है? एक एग्रीव्ड पर्सन के लिए. सो हु अपॉइंट्स योर प्रोटेक्शन ऑफिसर? प्रोटेक्शन ऑफिसर इज अपॉइंटेड बाय स्टेट गवर्नमेंट. सो दैट वाज ऑल फ्रॉम माय साइड इन दिस सेशन. आई होप यू ऑल हैव एंजॉयड दिस सेशन. सिंस दिस सेशन इज अ रिकॉर्डेड वन, इन केस इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन. Share this session with your friends, and last but not the least, if you want to collect this PDF, do subscribe or do enroll to the batch, that is Neeti batch in PW app, jahan se aapko classes ki sari PDF easily mil jayegi. Agar session sach mein pasand aaya hai to comment karke bataye, because these comments are useful not only for the educator but the whole law wala team, so that we can work more on such sessions, get such more easy, crispy and rapid revisions of many other state judiciary examinations. So that was all from my side in this session. Now we will meet in another new session. Till then, thank you so much.